बेंगलुरु से हमारे साथ शाहिदा जुड़ी है, उनसे हम बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैडम। हकीम जी। साहब को मेरा सलाम। वालेकुम सलाम। हकीम साहब, मुझे खांसी बहुत ओवर होती है, तो खांसने से पसलियाँ सब दर्द है और बलगम ज्यादा आ रहा है और पसीना तो इतना बहता है, मैं क्या बताऊँ, पानी जैसा बहता है हकीम साहब। अब मुझे एक नुस्खा बताइए हकीम साहब। अच्छा, इजाबत वगैरह ठीक होती है? लैट्रिन आपको सही होती है? हाँ। ठीक है। अच्छा देखिए, इस वक्त खांसी वाला पेशेंट बहुत तकलीफ में रह सकता है। आप अपना बहुत ख्याल रखिए और दवा के तौर पर माजून आर केयर ले लें अगर दवा लेनी हो। ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत और में काम करती है और ये खांसी, नज़ला, बलगम, छींकें इनकी दुश्मन है। लेकिन अक्सर लोग इसे 1 महीने लेते हैं, लेकिन 1 महीने में किसी को फ़ायदा हो भी जाए इत्तफ़ाक़न तो 5 महीने लेनी चाहिए ताकि आपको पूरा फ़ायदा हो सके। और घरेलू नुस्खे के तौर पर आप ले सकते हैं, देखिए उन्नाब, सपिस्तान, अलसी 100 ग्राम और इसमें 20 या 30 ग्राम ये जो हमारे किचन में पीपलें कहलाती हैं गरम मसालों में, 30 ग्राम वो मिलाकर पाउडर बनाएं और 1-1 चम्मच सुबह से आप शाम गर्म पानी के हमरा लें तो फ़ायदा मुमकिन है। जुल्फ़िकार हैं कश्मीर से, उनसे हम बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम हकीम साहब से बात कर रही है? जी वालेकुम सलाम, फरमाइए। जी सर, मैंने वो मंगाया था आपके यहाँ से जैतून का सिरका जी। और मंगाया था क्या बोलते हैं आपकी सलाजीत। ठीक है। अच्छा, क्या उम्र है आपकी? मेरी 48। और जैतून के सिरके का क्या हाल है? जैतून का सिरका सर मैं रात को लेता हूँ और सलाजीत लेता हूँ सुबह में। डायबिटीज़ है आपको? जी जी जी। डायबिटीज़ में 170 है। डायबिटीज़ में कुछ इफाका? 170 है खाने के बाद। ठीक है। अच्छा देखिए, जो उसके मरीज़ हैं, डायबिटिक मरीज़ हैं, उनको क़ुव्वत मर्दाना कम हो जाती जब तक वो कंट्रोल नहीं होगी। आप पर कोई क़ुव्वत मर्दाना की दवा काम नहीं करेगी, हालांकि आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत ज़रूर बढ़ाएगी। और जिस दिन आपकी ये डायबिटीज़ लेवल पर आ गई उसी दिन ये दवा आपको फ़ायदा करेगी। और इसके एवज़ में आप हुस्न सुलेमानी भी ले सकते हैं, सुबह शाम 1-1 कैप्सूल। और आप देख लें जिस तरह आपको करना है। लेकिन ये एक ऐसा सिस्टम है जो डायबिटीज़ का है कि जब तक वो लेवल पे नहीं आती आदमी अपने आप को कमज़ोर महसूस करता है। खुशनुमा से बात करेंगे, गोरखपुर से जुड़ी हैं हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी। जी खुशनुमा जी, सवाल पूछिए। मेरे पेट में दर्द होती रहती है और हर 15 दिन पर बहुत ज्यादा ही दर्द होती है। आपने अभी कोई अल्ट्रासाउंड या कोई और ट्रीटमेंट लिया है अभी? जी, मैंने वो आर्यमन से और गोरखपुर से मैंने दवा कराया, दिल्ली से भी दवा कराया, गोरखपुर से दवा कराया है। जी। आपकी उम्र क्या है? पहले से मेरी उम्र 35 साल है। 35 साल। जी ठीक है। और वो मैंने गोरखपुर से भी इलाज कराया, एंडोस्कोपी वगैरह सब नॉर्मल, सारी रिपोर्टें नॉर्मल हैं। ठीक है, मैं समझ गया। बहुत अच्छा किया आपने सब टेस्ट करा लिए ताकि हम एक मुस्तहकम तरीके से आपको कोई नुस्खा बता सके। आप लीजिए, देखिए ज़रा मिलेगा मुश्किल से, अगर कोई परेशानी हो तो हमें बताइएगा, हम आपकी मदद कर सकते हैं। देखिए कलौंजी का नमक आता है, आसान ज़बान में कहते हैं कलौंजी का नमक, हिंदी में कहते हैं कलौंजी का रसायन और इंग्लिश में कहते हैं एस्टेक कलौंजी। ये एक नमक नुमा एक चीज़ है जो जायके में नमकीन नहीं होती। इसके 2 चुटकी सुबह 2 चुटकी शाम पानी में मिला के आप लिया करें, सादे पानी में, गर्म पानी में, जैसा आपको आसान है। लेकिन जिस दिन से आप लेंगे उसी दिन से ये फ़ायदा 2 घंटे के बाद फ़ायदा शुरू कर देती है। ये आप ले लीजिए, नमक कलौंजी आसान ज़बान में कहते हैं। और
इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मुमकिन है। चलिए रजिया से बात करेंगे, श्रीनगर से जुड़ी है हमारे साथ अगली कॉलर। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम जी, मुझे डॉक्टर साहब से बात करनी थी। जी जी वालेकुम सलाम। जी मेरे जोड़ों में बहुत दर्द रहता है, तो खासकर घुटनों में। अब मैंने गोंदसिया मंगवाया, तो मैं चाहती हूँ क्या आप बताएं। गोंद सिया का तरीका जानना चाहती हैं? जी। अरे अच्छा, आपका फ़ोन तो कट गया शायद। टेलीविज़न पर सुनिए, टेलीविज़न की आवाज़ बढ़ा लीजिए। हमेशा तो हम कहते हैं कम कर लीजिए, लेकिन अब हम आपसे अर्ज़ करते हैं कि आवाज़ बढ़ा लीजिए। गोंद सिया आपके पास आ चुका है, 100-200 ग्राम आपने लिया होगा। इसको पाउडर बना लीजिए। तो या तो आप अगर आधा ग्राम समझते हैं तो सुबह शाम खाने के बाद लिया करें, बग़ैर चर्बी के दूध से, रईस है तो जूस से, और गरीब है तो पानी से भी आपको फ़ायदा अल्लाह ज़रूर करेगा। 4-5 दिन बाद फ़ायदा शुरू हो तो शिकायत ना करें। और या इसका पाउडर बना लीजिए और 2 चुटकी, ऐसे 1 चुटकी और 2 चुटकी सुबह, 2 चुटकी शाम खा लिया करिए। ये चुटकियों का इलाज है, इससे करोड़ों लोग को फ़ायदा हो चुका है। मेरी दुआ है कि अल्लाह आपको भी दर्द से निजात दिलाए। वेस्टर्न टॉयलेट ऐसा जो होता है ना, कुर्सी वाला, आपके घर में होना चाहिए, और बहुत मशक्क़त के काम इलाज के दौरान छोड़ दीजिए। फिलहाल एक और कॉलर है हमारे साथ, उनसे हम बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अपना नाम बताइए। तो मेरा तो नाम राम कुमार है जी। जी राम कुमार जी नमस्कार। मैं रेवाड़ी से बोल रहा हूँ। नमस्कार। वो वैद जी ने अभी थोड़ी देर पहले को देख रहा था टीवी पर। जी जी। तो ये गोंद सिया काला गोंद बताया। हेलो। जी जी, जी बोलते रहिए आप। हाँ, तो ये मिल ही नहीं रहा। अभी मेरा लड़का रेवाड़ी से आया है, वो पंसारी के पास, बोले यार और कोई नाम होगा। ठीक है, तो देखिए, हाँ ठीक है, मैं समझ गया। देखिए, गोंद सिया सारे पंसारी नहीं जानते, बहुत से हकीम भी नहीं जानते। ये मुश्किल से मिलता है, नकली भी बहुत मिलता है। अगर कोई परेशानी है तो हमारे हेल्पलाइन नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं अपने जो लोग इस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं फ़ोन लाइन पे, इनसे कहूँगा कि इनके लिए आसानी की जाए, इनको गाइड किया जाए कैसे मिलेगा, कहाँ मिलेगा, ताकि इनकी परेशानी दूर हो सके। आरिफ से बात करेंगे, अगले कॉलर इस वक्त हमारे साथ है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अजीम साहब, मेरी उम्र 55 साल है जी। और मुझे जो है ना, जब मैं नहाने जाता हूँ तो नहाते वक्त सांप से खतरे की। ठीक है, बस जी बस ये परेशानी, नहाते निकलते रहे, वैसे नहीं। ठीक है, तो देखिए, आप लीजिए सफ़ेद मूसली, सिंगाड़ा, अश्वगंधा, और जिसे असगन नागोरी भी कहते हैं, अश्वगंधा और गोंद मोरिंगा। सफ़ेद मूसली, सिंगाड़ा, ये सूखा मिलता है सिंगाड़ा, वो नहीं जो तालाबों में हम लोग कभी बचपन में घुस के खाते थे, सूखा हुआ मिलता है। सफ़ेद मूसली, सिंगाड़ा, अश्वगंधा और गोंद मोरिंगा, ये चीज़ें 100-100 ग्राम खरीदिए, खूब आपस में कूटिए, और 1-1 ग्राम 2 बार, सुबह नाश्ते के बाद, रात को खाने के बाद, बगैर चर्बी के दूध से, पानी से या जूस से लेना शुरू करें। आपके अंदर और बहुत सारी ताकतें आ जाएंगी जिसका जिक्र आप नहीं कर सके। तैयबा जी हैं इस वक्त हमारे साथ, उनसे हम बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी फरमाइए। मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत रोज से हकीम साहब को फोन लगा रही, लेकिन नहीं लग रहा। आज आपका कॉल लग गया तैयबा जी, आप सवाल पूछ लीजिए। अल्लाह का शुक्र है, मेरा फोन लग गया आज। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जीती रहो बच्चा, बताइए क्या सेवा है, क्या खिदमत। हकीम साहब, आप मेरे बिल्कुल वालिद साहब की तरह है। मैं बहुत परेशान हूँ, मुझसे भी ज्यादा परेशान हूँ। जी बेटा बताइए। मेरी परेशानी ये है कि मेरे गर्दन में दर्द होता है, गर्दन में दर्द होता है, उल्टे हाथ में दर्द होता है, यहाँ तक कि उंगलियों में दर्द होता है, पूरी मुंडी में दर्द होता है, आंखों तक में दर्द होता है, पता नहीं क्या है। ये उल्टे हिस्से में ही होता है? उल्टे हिस्से में होता है, गर्दन में भी दर्द होता है और पूरी मुंडी में दर्द होता है, जो ज्यादा होता है, कभी चक्कर भी आते हैं। तैयबा जी आपकी उम्र क्या है?
मेरी उम्र 40 साल से थोड़ी ऊपर होगी, 40 साल है तकरीबन। आपने अभी किसी डॉक्टर से मशवरा किया, कभी सलाह ली? हाँ बहन, मैंने भोपाल दिखाया तो बताया डॉक्टर ने कि गुर्गे सरक गए, आपके 3 गुर्गे सरक गए। ठीक है बेटा, मेरी बात समझ लीजिए आप। एक तो जिस हाथ में आपके दर्द है उसका इस्तेमाल ताकत के काम में मत करिए कुछ दिन। और ये आपके यहाँ पर जो डिस्क हैं, हमारे भी है और मैं भी इसका मरीज़ रहा हूँ कभी, यहाँ के डिस्क हल्के से जुम्बिश करते हैं, जिसे सरक जाना कहते हैं, और ये कुछ नर्व को दबाते हैं, कुछ नसों को जो दिमाग में जा रही हैं, तो उससे कभी दर्द होता है सर में शदीद, कभी चक्कर आते हैं और कभी वो नसें दबती हैं जो हाथ की तरफ जा रही हैं। इसे सर्वाइकल कहते हैं या सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस। हाथ में आए तो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, सर में जाए तो सर्वाइकल। इससे उल्टी भी आने लगती है, कभी इतना दर्द होता है, कभी चक्कर आते हैं तो उल्टी आने लगती है। इसके लिए आप अपने लिए 4-6 मिनट रोज़ निकालें। मैं दवा भी बताता हूँ, वो लें और मेहनत ना करें, वज़न ना उठाएं। और वो मेरे भी हो जाता है, मेरी पोती है वो कहती है मुझे यहाँ बिठा लो, मैं कहता हूँ यार मैं सर्वाइकल का मरीज़ हूँ, और वो बैठ जाती है तो कभी हो जाता है। तो वज़न नहीं उठाना ऐसे में। अब मेरी तरह लाड में आके कभी आप वज़न उठाएं, काम कम कर दीजिए। ज़मीन में बैठ के पोंछा लगाना और झाड़ू देना, मेहनत का काम करना नहीं। और एक नुस्खा भी है, एक एक्सरसाइज भी। एक्सरसाइज देखिए ये है, एक ये आप करते रहे जितना आपके बस में है। वैसे 4 मिनट ज़रूर होनी चाहिए। मोंडा नहीं उठना चाहिए, कान इधर जाना चाहिए। लोग मोंडा उठा देते हैं ऐसे करके, कान ऐसे लगा देते, नहीं, ऐसे करते रहिए आप 4 मिनट, चाहे 1-1 मिनट करके 4 बार में करें, सुबह से शाम तक में करें। फिर ऐसे ऐसे पूरी तरह यहाँ तक लाइए और यहीं देखिए, ये भी 4 मिनट। और अपने बेड पर लेट जाइए ऐसे सीधे, और गर्दन नीचे लटका लीजिए, उस तरफ लेटिए जिस तरफ पैर करते हैं उधर सर करें, वो गर्दन ऐसे नीचे लटका लीजिए, बाकी हिस्सा आपका सीधा रहे, और ऐसे लेट रहिए 5-5 मिनट करके 4 बार लेटिए। आप देखेंगे 10वें दिन आपको फ़ायदा हो गया। और दवा मैं बता रहा हूँ, या तो कैप्सूल टी केयर रोज़ 1 या 2 रोज़ाना सुबह शाम ले लीजिए, कैप्सूल टी केयर। और ये आप मुतवातिर करते ही रहें और कांटेक्ट करते रहें, आगे की मदद लेते रहें, लेकिन आपका बहुत जल्दी ठीक होना मुमकिन है। मैंने आपको बहुत लंबा जवाब दिया इसलिए कि आप समझ जाएं, क्योंकि आप बहुत तकलीफ में हैं। शाहबुद्दीन से बात करेंगे, कॉल किया इन्होंने मैं यूपी से। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी फरमाइए। हाँ, किंडेल बात कर रहा ना? जी जी मैं तो सुन रहा हूँ, बताइए, गुस्से में तो नहीं है आप? हाँ साहब, पेशाब की परेशानी है बहुत ज्यादा। अच्छा, कितनी उम्र है, क्या बताया डॉक्टर ने? डॉक्टर की वैसे अंग्रेजी दवा खा रहे थे तो उससे जो खाते रहते तो आराम मिलता। नहीं, आपकी उम्र कितनी है, डॉक्टर ने क्या बताया? उम्र है 75 साल की। ठीक है, 75 साल। ठीक है। देखिए 100 ग्राम लीजिए आप गौन मोरिंगा, 100 ग्राम अश्वगंधा और 100 ग्राम सौंठ और 100 ग्राम आपको लेना है खसखस। इन सबको खूब बारीक पाउडर बनाएं और 1 ग्राम सुबह 1 ग्राम शाम खाएं। आपका ये मर्ज ठीक होना मुमकिन है। मेरठ से हमारे साथ शबनम जुड़ी है, उनसे हम बात करेंगे। जी शबनम जी अस्सलाम वालेकुम। शबनम जी, अब तक आवाज पहुंची तो बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। जी हकीम साहब ठीक हो? जी मैं ठीक हूँ, बताइए। जी हकीम साहब, मेरा सवाल ये है, एक तो मेरी कमर में ना बहुत ज्यादा दर्द है जी, जो आजकल जैसे सुबह को उठती हूँ तो बस उठना बहुत मुश्किल हो रहा। जी आपकी उम्र कितनी है शबनम? मेरी उम्र 42। और दूसरा सवाल है जैसे साहब, मेरे उल्टे हाथ में कंधे है, गर्दन में बहुत पीछे की साइड में बहुत दर्द रहता है, लेकिन अब मेरा 15-20 दिन से उल्टी बाजू में पोनी से लेके कंधे तक बहुत ज्यादा दर्द है। जी ठीक। और जो
जी। अच्छा, तीसरा सवाल डॉक्टर साहब मेरा ये है, मेरे फेस पे बहुत सारे निशान हो रहे हैं काले, और अब इस टाइम पे मेरा कलर भी बहुत डल हो रहा। झाइयाँ हो गई हैं आपके चेहरे पे? जी, झाइयाँ हैं बहुत ज्यादा चेहरे पे। जी जी जी। और एक सवाल मेरा ये है, मेरा हकीम साहब फैट बहुत ज्यादा है, प्लीज इसके लिए भी कुछ बताओ। ठीक है, सबसे पहले तो बेटा आप अपना दर्द कम करिए। दर्द ये हाथ में, गर्दन में और कमर में, और इसमें एहतियात ये है कि आप वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करें, अगर नहीं हो तो उसका एहतमाम करें, लगवा लें, तो काफ़ी फ़ायदे में रहेंगे आप। ऐसे लोग जिनकी कमर में काफ़ी दर्द है उनके घर में ये होना ही चाहिए, यानी मगरिबी तहजीब का बाथरूम। और एक्सरसाइज देखिए ये करनी शुरू कर दीजिए, एक ये और एक ये 2-2 4-4 मिनट रोज़ करिए। और आप कैप्सूल टी केयर लगातार खाइए, और 1 महीने में भी फ़ायदा हो जाए तो 3-4 महीने खाना। अक्सर आदमी को फ़ायदा हो जाता है वो छोड़ देता है, ये दवा ऐसी नहीं है, पूरी रिपेयर इसकी हो जाए तो फिर आपको मर्ज नहीं रहेगा। और कैप्सूल एफ केयर जो आपको वज़न बढ़ रहा है खाइए, और उससे पहले आप थायराइड टेस्ट करा लें। थायराइड अगर होगा तो फिर ये आपको थायराइड का इलाज करना पड़ेगा, अगर नहीं करा हो तो करा लें, लेकिन कैप्सूल टी केयर ज़रूर खाएं रोज़ाना, सुबह शाम खाने के बाद, बग़ैर चर्बी के दूध से, रईस है तो जूस से, गरीब है तो मेरी तरह पानी से खा लेना। झाइयाँ और फैट के लिए? हाँ, झाइयाँ का ये सब बाद में इलाज करना, अभी नहीं। गौन मोरिंगा आधा ग्राम रोज़ाना पानी में मिला के पिया करें। ये चेहरे पे शादाबी लाता है, चेहरा साफ़ करता है, झाइयाँ दूर करता है, दानों को ख़त्म करता है, मुहासों को ख़त्म करता है, पेट का निज़ाम, लीवर का निज़ाम, किडनी का निज़ाम, इन्फेक्शन, यूरिनरी इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा है।